मुनव्वर फारूकी साहब ये मतलब ये कॉमेडी करते हैं, बीच बीच में लड़कियों को पटाने के लिए शायरी करते हैं, ठीक है ना। जोक के बीच में ऐसे लड़कियों की तरफ देख के ऐसे बोल देंगे, एक शायरी लिखी है। पहली बात तो ये है कि एक शायरी नहीं होती, एक शेर होता है, एक शेर होता है, एक बीवी होती है।